एक चट्टान के छेद में बीज भरे जाते हैं और बबून उत्सुकता से देखता है। जैसे ही बुशमैन जाता है, बबून लालच में बीज पकड़ लेता है, पर उसकी मुट्ठी छेद से बाहर नहीं आती। बुशमैन आता है, फिर भी बबून बीज नहीं छोड़ता और पकड़ा जाता है। उसे नमक खिलाया जाता है, जो प्यास जगाता है। छूटने पर वह सीधे अपने गुप्त पानी के स्रोत तक ले जाता है। नैतिक सीख: लालच छोड़ो, चतुराई अपनाओ।